नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ खांसी की एक घरेलू दवाई। आजकल के मौसम में खांसी हर किसी को आम हो गई है। ऐसे पॉल्यूशन और धूल भरे माहौल में हर बच्चे को, बड़े को, बुजुर्ग को, सबको खांसी से निजात दिलाने के लिए एक घरेलू दवाई जो बहुत ही आसान है और हर कोई अपने घर में बना सकता है। इसके लिए चाहिए क्या? सिर्फ दो चीज़ें, हल्दी और शहद। हमें करना क्या है, हल्दी को, ये देखिए पिसी हुई हल्दी है, हल्दी को लेके हमें इसको भूनना है। हम इसको तवे पे भी भून सकते हैं। ये देखिए, भूनने के बाद हल्दी का रंग थोड़ा सा ऑरेंज कलर का हो जाता है। तो जब ये थोड़ी सी ऑरेंज कलर की हो जाए तो इसमें हमें शहद मिला देना है। कितना शहद मिलाना है ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। सिर्फ इसमें करना क्या है, हमें थोड़ा सा पेस्ट बन जाए ये। और जब ये पेस्ट बन जाता है तो इसको फिर हमें अच्छी तरह से पेस्ट बनाना है, पाउडर को मिला के, हल्दी को मिला के शहद में। ये देखिए, ये अब पेस्ट बन जाएगा। इस पेस्ट को बना के हम रख सकते हैं। ये भी शहद ज़्यादा है, इसमें थोड़ी हल्दी और मिलाइए। ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। अब इस पेस्ट को दिन में 3 बार थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में जिसको भी खांसी हो उसको खिलाना है। और आप देखेंगे कि सिर्फ 2 दिन में खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। देखा आपने दोस्तों, कितने आसानी से हम लोगों ने खांसी की दवाई घर में ही बना ली है। इसको इस्तेमाल कीजिए और खांसी को जल्द से भगाइए। धन्यवाद दोस्तों, दूसरी वीडियो के साथ जल्दी हाजिर होंगे।